અરવિંદ કેજરીવાલ ઉપર ઉભા કર્યા છે વિગતે ચર્ચા કરીએ સમગ્ર વિષયની નમસ્કાર હું મોહનસિંહ અને તમે જોઈ રહ્યા છો નિર્ભય ન્યૂઝ

આરોગ્ય મંત્રી ઋષિકેશ વધુમાં લઈને શું સાંભળીએ हुई ઘટના પૂરી તરહ સે રાજનીતિક પ્રેરિત હે વહા પર 10 જો મીટિંગ હુઈ ઉસમે उसकी जो मांगे हैं वो भी स्वीकारी गई थी और उसकी मांग में भी एक देव व्यापारियों की तरफ से ऐसा कुछ इंसिडेंट्स हुआ था ऐसा मालूम पड़ा था लेकिन उसमें भी स्ट्रिक्स उतना देते हुए सभी व्यापारियों भी को भी बोला गया था कि इसमें आप सबको जो भी माल आएगा वो ले लेना है और भाव से लेना है मतलब आपको जो भाव एफोर्डेबल आपके लिए है वो भाव से लेना है लेकिन कहीं पर भी वो एक वाला विषय है उसमें पढ़ना नहीं है ये पूरी तरह से बोल दिया गया था फिर भी ये बात पूरी होने के बाद लाठीदड़ बोटाद में तो नहीं लेकिन लाठीदड़ में उन्होंने ये सभी भजन मंडली या भजन कीर्तन के लिए लोगों को इकट्ठा किया बोटाद और लाठीदड़ के कोई भी किसान वहीं पर नहीं थे बाहर से जो उनके साथ आए थे वो ही लोग थे और उन्होंने ही यह हंगामा किया वो बोल रहे हैं कि पुलिस असामाजिक तत्वों को लेके आई लेकिन वास्तविक में वो जो लोग लेके आए थे वो कौन थे वो उनसे पहले पूछो और वो पूछने के बाद वो तय होगा कि ये व्यक्ति तूफान करने वाले और पुलिस स्वाभाविक है कि आप शांति से कोई भी प्रदर्शन करो तो कोई रोकता भी नहीं है फिर भी आपने जो हंगामा किया पत्थरबाजी की पुलिस की गाड़ी को उल्टा दिया इसके लिए जो पुलिस को लॉ एंड ऑर्डर की जो परिस्थिति है उसको वो कंट्रोल करना ही पड़ता है वो उन्होंने किया है ये पूरी घटना राजनीति प्रेरित है आज आपको भी न्यूज़ मिला होगा 25-26 के लिए जो एम है वो भी नए डिक्लेयर कर दिए गए हैं कि एवरेज सेवन परसेंट वो भावों की बढ़ोतरी भी की गई है और जो 24-25 के जो भाव थे उसकी कंपेरिजन में बहुत अच्छे भाव आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी साहब और कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ये निर्णय लिया है गुजरात के लिए भी ये बहुत अच्छी खबर है आदरणीय भूपेंद्र भाई पटेल और हमारे कृषि मंत्री राघव जी भाई ने भी उसको नरेंद्र स्वीकारते हुए नरेंद्र भाई मोदी साहब को और कृषि मंत्री शिवराज सिंह को भी इसके लिए बधाई भी दिया और धन्यवाद भी माना है और ये पूरी सरकार करीबन तीस साल से भाजपा के साथ सभी लोग लो हैं किसान भी है पहले क्या परिस्थिति थी पहले जो परिस्थिति थी ये परिस्थिति थी कि डार्क जोन हमें रखना पड़ा था ये डार्क जोन हटाने का काम भी यही सरकार ने किया है सौराष्ट्र उत्तर गुजरात और कच्छ के लिए पानी की जहाँ पर किल्लत थी वहाँ पर वन मिलियन एकर फीट पानी जो डिस्ट्रीब्यूशन में आया था उसको पहुँचाने का काम किया है चेक डैम्स डैम्स और तालाब भरने का काम किया है और किसान पूरी दो सीजन तीन सीजन ले सके इस तरह का प्रबंध भी यही सरकार ने किया है आप पूरे फिगर्स देखोगे तो जो 2001 में किसान की आय थी और जो प्रोडक्शन था उससे कई गुना आज प्रोडक्शन गुजरात ले रहा है गुजरात का किसान पूरी तरह से सक्षम है पहले जो पूरी इकोनॉमी में किसी के घर पे साइकिल भी नहीं थी आज अपने स्कूटर पे, अपने मोटरसाइकिल पे और अपने गाड़ी में ये वो चारा या कोई भी कुर्सी का सामान ले जाना है वापस लाना है खेतों से तो वो उसे करते हैं ये पूरी राजनीतिक घटना है उन्होंने पहले दिल्ली में जो पूरा भ्रष्टाचार का अड्डा बनाया केजरीवाल और बहुत उनके साथियों को जेल में भी जाना पड़ा आज दिल्ली ऑनलाइन हुआ है वो राइट पथ पे आ गया है और दिल्ली का आज की तारीख में जो डेवलपमेंट है लोगों के निजी विकास के लिए और सामूहिक विकास के लिए जो भी योजना और काम करने करने बाकी थे वो आज हो रहे हैं और पंजाब की भी आ, आप, आप हालत देखिए आपका यही धंधा है आप और कांग्रेस और ये पूरा राजनीतिक माहौल बिगाड़ने के लिए ये छोटे छोटे इश्यूज हैं जो इश्यू ही नहीं थे उसको लेकर वो राजनीति कर रहे हैं मैं बोलता हूं कि मुद्दों की राजनीति की बात जब होती है तो मुद्दों की राजनीति करनी चाहिए कोई भी मुद्दा हो तो सरकार के सामने रखो लोग भी रखते हैं और सरकार उसका समाधान भी करती है જે રીતે ઋષિકેશ પટેલનું નિવેદન સામે આવ્યું છે એના જ કારણે રાજકારણમાં પણ ગરમાવો આવ્યો છે કારણ કે આપણે જોતા આવ્યા છે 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 કે અંદર જે જે ચાલી એને લઈને છેલ્લા ઘણા સમયથી ગુજરાતનું રાજકારણ અવારનવાર વિપક્ષ હોય હોય તે ભાજપ ઉપર આક્ષેપ કરતી છે પરંતુ હવે ભારતીય જનતા પાર્ટીએ સીધા આક્ષેપો છે તે વિપક્ષ ઉપર કરવાની શરૂઆત કરી દીધી છે અને એવું કહેવામાં આવ્યું છે કે ક્યાંક ને ક્યાંક આમ આદમી પાર્ટીનું જ કાવતરું છે આપણે ગઈકાલે પણ જોયું હતું કે યજ્ઞેશ દવેનું નિવેદન સામે આવ્યું હતું એ બાદ ભાજપના ઘણા બધા બીજા નેતાઓના